तो गाइज वी आर रेडी फॉर तो हेलो गाइज वेलकम बैक टू आवर न्यू वीडियो। तो हम ओली निकलने के लिए रेडी और अपनी लॉन्ग ट्रिप है और बताएंगे नहीं अभी कहाँ जा रहे हैं, बट रास्ते में ज़रूर बताएंगे। ठीक है, तो मिलते हैं अभी रास्ते में। अरे प्रीला भी है इसके पीछे, आजा आजा। ये देखो भाई, ये आगे जी 900। ओए रैप करियो। अरे कुछ नहीं तो भाई हम ओली रेडी, अपने साथ है अपने अपूर्व भाई और उनके पीछे है पुनीत भाई, उसके पीछे है राहुल और एक भाई अभी रास्ते में बैठा है किसी ढाबे पे, पता नहीं कहाँ बैठा वो अभी देखिए अभी अप्रीला और जी 900 आएंगे हूँ करती। एक हमारा जगह पीछे वो आ रहा है, देखो और देखो वो नींद में चलता रहा। वाह देखो नशेड़ी पे भवने रे माहौल पूरा बेबी हैं, माहौल पूरा बेबी, माहौल पूरा बेबी। हाईवे पे भी मजा आएगा, पहुंचने के बाद भी मजा आएगा, देखते रहो बस। तो गाइस वी आर रेडी फॉर गोइंग ब्रो, मजा आएगा, देखते रहो। रिएक्शन यही तो दिल्ली से शुरू हो लिया भाई, कोई नहीं मजा होगा, देखते रहो। तो अभी थोड़ी देर के लिए करते हैं कैमरा बंद, है ना, हाईवे पे चढ़ के मिलेंगे। सो गाइस अब अपना मीटअप हो लिया। ये मियाँ भाई कैसे हो जी 900 अपनी बाइक अप्रीला एमटी डोमिनर, ये भाई निकल रहे हैं, मजा आ रहा है, चीते फीलिंग आ रही पूरी है। ये भाई चल तो भाई हम निकल लिए, माहौल पूरा वे भी हो रहा है, 12 बज रहे हैं, आराम से चलेंगे, अभी दिल्ली से निकलने लग रहे हैं। सारी बाइक पूरा माहौल पूरा वे भी हो रहा है। और दूसरा कड़े है पाजी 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 पांचवा पांचवा पाजी का सिंह सिंह 4 है, 5वां का है।
चाक से इतने पल जीऊं तो भाई टाइम हो रहे हैं 12:43 और हमने एटलीस्ट बहुत किलोमीटर कवर कर दिए। मेरठ में हैं फिलहाल हम। और ये देखो अपने सारे भाई कुकर खड़े हैं क्योंकि प्यास लगी थी इसलिए हम रुके थे। कैसा लगा हाईवे पे? अरे भाई मजा आ गया। बहन जो तू गाड़ी चला कर भाई आपको कैसा लगा? भाई मुझे तो फील नहीं आ रही? ठीक ठीक लगा। फील नहीं आ रही? राइड कर रहा हूँ तो मजा नहीं आ रहा। भाई मैं जो भाई बंदा ना माने। तेरी जीटी है जीटी। सिस्टम पाड़ दे सिस्टम। Good side.